हे गाइस, मेरा भाई नवीन, आप देख रहे हैं नवीन टेक्निकल जॉन। तो गाइस आज हम बात करेंगे पोको C65 के बारे में। एंड गाइस आज का हमारा टॉपिक है साउंड प्रॉब्लम सॉल्व। तो गाइस अगर आपके फ़ोन में आपको साउंड से रिलेटेड प्रॉब्लम आ रही है, जैसे कि आपके फ़ोन में आपको किसी भी चीज़ का साउंड शो नहीं कर रहा है, आपके फ़ोन में साउंड नहीं आ रहा है, तो आप कैसे ही प्रॉब्लम्स को ठीक करेंगे। तो गाइस वीडियो को लास्ट तक देखिए एंड समझिए। एंड अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो आप सेटिंग्स में जाइएगा एंड यहाँ पे आपको साउंड एंड वाइब्रेशन पे जाना है। तो यहाँ पे आपको देखिए, पहले तो यहाँ से आप एडजस्ट कर दीजिएगा वॉल्यूम्स को। यहाँ से आप वॉल्यूम्स को इंक्रीज़ कर दीजिएगा, मीडिया वॉल्यूम, रिंगटोन्स वॉल्यूम एंड अलार्म वॉल्यूम को। एंड यहाँ से आप नोटिफिकेशन एंड रिंगटोन सेट है या नहीं। अगर आपके फ़ोन में रिंगटोन या फिर नोटिफिकेशन टोन सेलेक्ट नहीं होगी तो यहाँ से आप रिंगटोन एंड नोटिफिकेशन टोन को सेलेक्ट कर दीजिएगा। एंड यहाँ से आप चेक कर लीजिएगा कि आपका फ़ोन साइलेंट मोड पे तो नहीं है। अगर आपका फ़ोन साइलेंट मोड पे होगा तो यहाँ से आप अपने फ़ोन को साइलेंट मोड से हटा दीजिएगा। तो इस टाइप से आप सेटिंग्स कर दीजिएगा, तो आपके फ़ोन में साउंड से रिलेटेड प्रॉब्लम ठीक हो जाएंगी, सॉल्व हो जाएंगी। तो गाइस ये आज का हमारा टॉपिक। उम्मीद है गाइस आपको वीडियो पसंद होगी। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू।